आज से शुरू हुआ बंदर की स्पेशल पानी पूरी दुकान। भाई थोड़ा कम तीखा देना। यहाँ पानी पूरी नहीं, तीखे बम मिलते हैं। मुंह में आग लग गई। अभी तो एक ही खाई है। इतनी भीड़ क्यों है? क्योंकि यहाँ की पानी पूरी सुपर फेमस है। चलो मैं भी खाता हूँ। अरे ये तो सच में बहुत तीखी है।